हेलो गाइस, वेलकम टू एस्पाइक। दोस्तों स्वागत है फिर एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों जैसे कि आपको बाइक नजर आ रही है अपाचे 310 और इसके अंदर हमने खोल रखा है हेड। तो पास आके दिखाइए, देखिए यहाँ पे जैसे कि आपको नजर आ रहा है हेड। दोस्तों जैसे कि आपको ये रॉकर नजर आ रहा है, एक रॉकर इसके अंदर कटा हुआ कि डी कंप्रेसर वाला रॉकर होता है। इसके साथ में होती है केम। तो मैं एक बार आपको केम दिखाना चाहता हूँ। दोस्तों ये देखो, ये जो आप केम देख रहे हो, ये देखो, ये यहाँ पे हल्का हल्का लग के चलिए और धीरे धीरे क्या होगा, एक टाइम आएगा पूरे का पूरा ये जो रॉकर है कट जाएगा और जिसकी वजह से ये डीकंप्रेसर कट जाएगा। फिर क्या होगा, बाइक स्टार्ट नहीं होगी और बहुत लंबा लंबा सेल्फ लेगी। तो इसीलिए हमने ये दो पार्ट है जो चेंज कर रहे हैं, एक केम शाफ्ट, दूसरा ये रॉकर। ठीक है, जैसे कि आपको नजर आ रहा है साइड से ये पूरा कटा हुआ है इस तरीके से। और साथ में दोस्तों इसका हमने खोला है नीचे का चैम्बर, क्योंकि इस बाइक के अंदर बहुत गंदी आवाज आ रही थी और कुछ पार्ट टूटे भी निकले थे। वो हमें कैसे देखने होते हैं, जैसे कि मैं आपको अब यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। ये देखो, ये नीचे का चैम्बर है और आप देख सकते हो यहाँ पे ये जो कुछ लोहे के मेटल के टुकड़े हैं, मेटल के, ये जैसे कि आपको नजर आ रहा है। ठीक है, तो सारा का सारा यही जमा होता है, तो इसलिए हमने खोला था। और साथ में देखो ये होता है ऑयल सम। अगर दोस्तों आपको नहीं पता इसके बारे में, ये काम कैसे करता है और किस तरीके से चलता है, तो आप मुझे कमेंट करके बताओ, इसके ऊपर भी एक अलग से वीडियो बना देंगे। ठीक है दोस्तों, और ये जब भी गाड़ी 310 हो, अपाची हो, कोई सी BMW हो, इसे खोलने के बाद इसके अंदर मेटल को चेक करें किस कौन से पार्ट्स के मेटल है। अगर नहीं पता है और कोई दिक्कत नहीं है गाड़ी के अंदर, तो इसको अच्छी तरीके से प्रेशर से साफ करें। अगर कुछ ज्यादा ही मेटल लगे हुए ना तो चेंज कर दें, ज्यादा महंगा नहीं आता, लेकिन इसको क्लीन करना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे हमें चेंज करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे इसे क्लीन करने की जरूरत है। तो हम फाइनली इसे क्लीन कर देंगे और क्लीन करके बाइक में वापस से लगा देंगे। चलिए दोस्तों, यहाँ पे जैसे कि आपने देख लिया, अब चलते हैं क्लच असेंबली की तरफ। तो इसके अंदर दोस्तों पावर पिकअप भी नहीं, मतलब पावर नहीं थी गाड़ी को। जब मैं भगा रहा था तो भगाने में बिल्कुल भी मजा नहीं आ रहा था, तो इसलिए मैंने इसकी जो क्लच असेंबली खोली है। तो मैं आपको सबसे पहले एक बार क्लच असेंबली दिखाता हूँ, लेकिन इससे पहले ये देखिए, ये कवर है जिससे आपको नजर आ रहा है, क्लच असेंबली है, पूरी खुलेगी। अभी क्लच प्लेट बाहर निकालिए क्योंकि हम जो कंप्लीट क्लच असेंबली डालेंगे इसकी। ठीक है, देखिए ये रही इसकी क्लच प्लेट है। तो दोस्तों आप ये देखो, इसकी क्लच प्लेट है, देखो कितनी अच्छी तरीके से फूक चुकी है। देख रहे हो आप, ये देखो, ये वाली देखो, ये देखो, देख रहे हो आप, ये देखो, ध्यान से देखो, ये देखो। अब थोड़ा सा इसमें है दम, ठीक है, थोड़ा सा इसमें दम, बाकी ये सब खत्म। तो ऐसा नहीं कि एक दो क्लच प्लेट में दम है और बाकी खत्म है तो चल जाएगी, नहीं दोस्तों, ऐसा मत करना कभी भी। एक भी मिस्त्री मैकेनिक क्या करते हैं, दो क्लच प्लेट हटा के अपने पास से लगा के काम चला देते हैं। भाई ये काम बहुत गलत होता है। अगर आपके पास पार्ट्स है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हो, हम आपको पार्ट्स अवेलेबल करा देंगे। ठीक है, बाकी यहाँ पे पूरी क्लच असेंबली चेंज होगी। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं दोस्तों टाइमिंग चैन की। जैसे कि आपको नजर आ रही है, ये टाइमिंग चैन, और टाइमिंग चैन इसकी यहाँ पे बहुत ज्यादा आवाज कर रही थी, काफी ज्यादा इसके अंदर गैप था। और टेंशनर की बात करें दोस्तों, टेंशनर जो हाइड्रोलिक है, टेंशनर ठीक है। ये जो टाइमिंग चैन है इसमें दिक्कत थी, तो टाइमिंग चैन है, इसको रखते हैं साइड में। चलिए दोस्तों, अब दिखाता हूँ मैं आपको ये केम शाफ्ट, जैसे कि मैंने आपको उस टाइम पे दिखाई थी, दोबारा से दिखा रहा हूँ। क्यों? क्योंकि इसकी जो बैरिंग है इसमें बहुत ज्यादा प्ले है। इस प्ले की वजह से क्या हुआ दोस्तों, जो हमारा रॉकर है वो कटा और साथ में ये केम कटी है। तो ये इस प्ले, ये जो बैरिंग है ये खराब है, जिसकी वजह से पूरी केम शाफ्ट चेंज होगी। चलिए दोस्तों, अभी तक मैंने आपको सारे के सारे इंजन के मोटे मोटे पार्ट दिखाए थे और जो कि आपको समझ में भी आ गए होंगे। अब मैं आपको दिखाता हूँ एक बाइक को स्मूथ करने के लिए और अच्छा करने के लिए कौन कौन से पार्ट्स होते हैं। और लेकिन इस बाइक के साथ तो पहली बार वो पार्ट चेंज हो रहा है मुझे ऐसा। अब मैं सबसे पहले आपको दिखाता हूँ इसका स्पार्क प्लग, और स्पार्क प्लग की हालत देखो दोस्तों आप, ये देखो, ये स्पार्क प्लग देखो, आता बाइक के अंदर एनजी का, ये अच्छी बात है। ये देखो, ये रहा इसका स्पार्क प्लग, जैसे कि आपको नजर आ रहा है। ठीक है, तो ये यहाँ पे हम चेंज करेंगे स्पार्क प्लग को। और साथ में दोस्तों होता है एक एयर फिल्टर, और हर किसी बाइक में आता है, सारी बाइक में आता है। देखो इसके एयर फिल्टर की आप हालत देख सकते हो, ये देखो, ये देखिए। तो यहाँ पे जो है हम एयर फिल्टर को चेंज करेंगे, इसको फेंकते फटाफट से डस्टबिन में। चल भाई, इसके बाद बात करते हैं दोस्तों थ्रॉटल बॉडी। जैसे ये थ्रॉटल बॉडी है, हम क्या करते हैं दोस्तों, सबसे पहले बाइक के किलोमीटर देखते हैं कि बाइक किलोमीटर कितना चली है। अगर दोस्तों बाइक 15,000, 25,000, 35,000 के आसपास होती है, तो हम एक बार कस्टमर से पूछते हैं कि आपने कभी थ्रॉटल बॉडी को क्लीन कराया है। अगर कस्टमर बोलता है कि मुझे याद नहीं है मैंने कब कराया था कब नहीं कराया था, अगर बोलता है कि हाँ मैंने लास्ट सर्विस में कराया था, तो अच्छी बात है, फिर हम थ्रॉटल बॉडी को नहीं देखते। लेकिन अगर कस्टमर कहता है मुझे याद नहीं, तो हम 101% जो है थ्रॉटल बॉडी को निकाल कर बाहर अपने हाथ में रखकर चेक करते हैं कि उसकी कंडीशन क्या है। क्योंकि दोस्तों यही वो थ्रॉटल बॉडी है जो आपकी इंजन को अच्छा परफॉर्मेंस देती है। ठीक है, अब इसकी मैं एक बार थ्रॉटल बॉडी की आपको हालत दिखाता हूँ। ठीक है, ये देखिए, ये देखो, हाथ बढ़िया करके दिखाना भाई, है ना। ये देख रहे हो कितनी अच्छी तरीके से काली काली नजर आ रही है। अब ये आप दूसरी तरफ से देखो, ये देखो, तो ये देखो, तो थ्रॉटल बॉडी की आपने हालत देख ली। इसको अच्छी तरीके से क्लीन करेंगे, अंदर से करेंगे, बाहर से करेंगे, साथ में ये जितने भी इंजेक्टर है, सेंसर है, इनको भी बढ़िया करके क्लीन करेंगे। ठीक है दोस्तों, इसको रखते हैं साइड में। अब बात करते हैं इसकी फ्यूल फिल्टर की। तो फ्यूल फिल्टर क्यों छोड़ेंगे दोस्तों, जब सर्विस हो रही है और सारा का सारा काम हुआ जा रहा है, तो छोटी से छोटी चीज भी ना बाइक के अंदर काम आती है। और फ्यूल फिल्टर तो बहुत बड़ा रोल है दोस्तों। तो फटाफट से एक बार फ्यूल फिल्टर की आपको मैं हालत दिखाता हूँ। चलिए दोस्तों, अब दिखाते हैं हम आपको फ्यूल फिल्टर। ये देखिए, ये फ्यूल फिल्टर अभी खोलना बाकी है, खोल देते हैं हम 2 मिनट के अंदर इसे। ये देखो, ये देख रहे हो, ये देखिए, ये देखो, ये बाहर से है। और आप देख सकते हो, इससे अंदाजा लगा सकते हो, जब भी ये आगे की तरफ जितना
कलर चेंज होता चला जाएगा दोस्तों, इसका मतलब जो फ्यूल फिल्टर वो चौक होता रहेगा, ठीक है। तो इसको फटाफट से चेंज करते हैं फ्यूल फिल्टर को। और साथ में दोस्तों फ्यूल फिल्टर चेंज करने के बाद फ्यूल पंप का जो प्रेशर है ठीक है या नहीं है वो भी हम चेक करेंगे फटाफट से। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं इसकी कूलेंट की। तो देखो मैंने सबसे पहले इसका जो रेडिएटर खोला वो मैं आपको दिखा दूंगा, लेकिन उससे पहले एक बार कूलेंट देखिए। ये देखो दोस्तों, ये कूलेंट देख रहे हो, ये कूलेंट बहुत ज्यादा मतलब समझ नहीं आ रहा है कि किसका मतलब कौन सी कंपनी का कूलेंट। और कूलेंट का क्वांटिटी चेक करो, क्वालिटी तो आप नहीं चेक कर पाओगे लेकिन क्वांटिटी जरूर चेक करो। ये देखो इतना बड़ा रेडिएटर और मतलब आधा लीटर भी कूलेंट नहीं है, मतलब 1 लीटर की बोतल है तो आधा लीटर मान लो। और आधा लीटर कूलेंट अगर बाइक के अंदर चल रहा है इसका मतलब इंजन के अंदर दिक्कत आ सकती है, हीटिंग की प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। ये सारी दिक्कतें आती हैं। तो ये हम कूलेंट यहाँ पे चेंज करेंगे और कूलेंट जो डालेंगे मोटो कूल का डालेंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आपने देखा हमने आपको सारे पार्ट दिखा दिए, अब फटाफट से इनको फिट करते हैं। और अगर दोस्तों मेरे चैनल पर पहली बार है तो चैनल को करें लाइक शेयर सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि हमारी नेक्स्ट वीडियो में नोटिफिकेशन तक जल्दी पहुंच गए। चलिए दोस्तों फटाफट से इन पार्ट्स को चेंज करें। चलिए दोस्तों देखो यहाँ पे कुछ पार्ट्स रखे हुए हैं जेन्युइन, जैसे कि मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये है यहाँ पे स्पार्क प्लग, और दोस्तों इसके अंदर है रॉकर, ये देखिए ये वाला, ये रहा, ठीक है। ये रॉकर है जो चेंज होगा, ठीक है। और ये टाइमिंग चेन, इसके नीचे जस्ट एयर फिल्टर, ऑयल फिल्टर, केम शाफ्ट और क्लच असेंबली, ये कुछ पार्ट हैं जो यहाँ पे मैंने रख रखे हैं। फटाफट से इनको फिट करते हैं सीधा। फाइनली गाइस यहाँ पे जो है थ्रॉटल बॉडी क्लीन हो चुकी है, जैसे कि आपको नजर आ रही है। देख रहे हो कितनी चमचमाती हुई नजर आ रही है, अंदर से भी चमचमा रही है, बाहर से भी चमचमा रही है। चलिए दोस्तों फटाफट से इसे फिट करते हैं। तो फाइनली गाइस यहाँ पे हम थ्रॉटल बॉडी बिठाने जा रहे थे, ऑलमोस्ट बिठा ही दी थी। और ये जो एक्सीलेटर केबल हम डाल रहे थे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे मैंने ऊपर की तरफ से खोला तो ये देखिए एक्सीलेटर की हालत देखिए आप कितनी ज़्यादा ख़राब है। ये देख रहे, ये देखो, ये थोड़ा टाइम चलती है उसके बाद टूट जाती है। फटाफट से यहाँ पे एक्सीलेटर केबल चेंज करते हैं और फिर एक बार मैं आपको एक्सीलेटर केबल दिखाता हूँ, जल्दी दिखा फटाफट। तो दोस्तों ये देखो ये है इसके एक्सीलेटर केबल, और इसका पार्ट नंबर देख सकते हो आप ऊपर लिखा हुआ। और इसकी प्राइस की बात करें तो 559 रुपये की है, ठीक है। फटाफट से डालते हैं फिर इसके अंदर नई केबल। दोस्तों यहाँ पे एक्सीलेटर केबल चेंज हो गई, ये देखो क्लच केबल मैंने यहाँ पे चेंज कर दिया। मैं आपको उसकी पुराने दिखाता हूँ। ये देखो दोस्तों, ये देखो क्लच केबल अंदर टूट रही है और ये बहुत ज़्यादा जाम हो रही थी, तो इसीलिए हमने इस क्लच केबल को यहाँ पे चेंज कर दिया। और यहाँ देखो, ये देखो क्लच केबल और एक्सीलेटर केबल का काम कंप्लीट हो गया। और यहाँ पे जो टैंक लग रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हो जो क्लच असेंबली है पूरी हमने कंप्लीट कर दी है। यहाँ पे बस सिर्फ इसको टाइट करना बाकी है। और ये देखो ये बड़ा पुराना आइटम आप देख सकते हो, ये देखो। तो जल्दी से यहाँ पे सीधा क्लच फिट करते हैं और लगाते हैं क्लच की पैकिंग और करते चैम्बर को कंप्लीट। एयर फिल्टर नया डाल चुका है, एक्सीलेटर तार नई डल चुकी है, क्लच की तार नई डल चुकी है, ठीक है। और फ्यूल फिल्टर नया डल गया, इसका स्पार्क प्लग नया डल गया। तो बहुत सारे मेजर काम इसमें हो चुके हैं। चलिए फटाफट से इसको फिट करते थे, आपको बाइक का साउंड सुनाते हैं। यहाँ पे क्लच कंप्लीट हो गया है। और ये देखिए यहाँ पे जो वायरिंग रिपेयर हो रही है, जो इसका लॉक साइड है उसकी वायरिंग बहुत ज़्यादा टूटी हुई थी यहाँ से। तो जैसे भी बाइक का हैंडल मोड़ते थे मीटर की लाइट चली जाती थी और सेल मारने में जो डिस्प्ले चली जाती है। तो ये देखो लॉक साइड की वायरिंग रिपेयर हो रही है, यहाँ पे ये काम चल रहा है यहाँ पे इसका। दोस्तों यहाँ पे जो बाइक पूरी कंप्लीट हो चुकी है, जो वायरिंग थी लॉक साइड की ये आप देख सकते हो पूरी हमने यहाँ पे रिपेयर कर दी है। तो चलिए बाइक को करते हैं स्टार्ट। स्टार्ट करने से पहले ये डालेंगे बाइक के अंदर कूलेंट, देख सकते हो ये वाला मोटल का है हाइब्रिड टच, ये डालते हैं कूलेंट। और फिर सीधा करते हैं बाइक को स्टार्ट और सुनाते हैं बाइक का साउंड। ये ऑयल फिल्टर खुल रहा है यहाँ से, ये देखो ऑयल फिल्टर यहाँ से बाहर निकल रहा है, ये देखो ये जो ऑयल फिल्टर बाहर आ चुका है। ये है अपाची का ब्रांड न्यू ऑयल फिल्टर। तो फटाफट खोल बेटा से जल्दी खोल। तो यहाँ पे इसको खोलते हैं ऑयल फिल्टर को, क्योंकि ये वाला लगे इस बाइक के अंदर, देख सकते हो आप। तो ये देखिए ये ऑयल फिल्टर निकल रहा है बाहर, ये देखो कुछ ऐसे आता है, पैकिंग पूरा बाहर निकल जल्दी से। तो ये देखिए ये रहा इसका ऑयल फिल्टर TVS का ओरिजिनल। और दोस्तों ज़्यादा महंगा नहीं आता, 348 रुपये का ऑयल फिल्टर आता है ओरिजिनल। और यही ऑयल फिल्टर लगता है अपने BMW के अंदर भी, ठीक है। तो जब भी ये ऑयल फिल्टर लगाते हो तो सबसे पहले यहाँ पे इसके अंदर इंजन ऑयल डालना चाहिए, उसके बाद ही इसको फिट करना चाहिए। हम भी यहाँ पे इसके अंदर डालेंगे इंजन ऑयल। यहाँ पे मैंने इंजन ऑयल डाल दिया इसके अंदर, ठीक है। अब इसको लगाते हैं और सीधा करते हैं फिट। पहले ना हल्का से चढ़ाना चाहिए हमें गैस को, और इसको ज़्यादा टॉर्क से टाइट नहीं करना चाहिए ऑयल फिल्टर। अब करते हैं बाइक को स्टार्ट और सुनाते हैं इसका बाइक का साउंड। तो ये देखो यहाँ पे जो बाइक स्टार्ट हो चुकी है इसकी, और ये देखो अब आप इसका साउंड सुनो, ये देखो। तो यहाँ पे जो साउंड है एकदम बढ़िया आ रहा है। बाइक को करते हैं बंद। जो बाइक का साउंड है वो पहले से बहुत बेटर है। जैसे कि आपने देखा था इसके कई सारे पार्ट खराब निकले, तो यहाँ पे हमने चेंज कर दिया। चलिए इसको फटाफट से बाइक को पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने चैन क्लीन करने के लिए फ्रंट पॉकेट कवर खोला है। तो ये देखो कितनी गंदी हालत हो रही है, देखो ऐसा लगा ऐसे कभी खोला ना हो। मैं इसका आपको कवर दिखाता हूँ, ये देखना कितनी बुरी हालत हो रही है, ये देखिए
ये इतनी मोटी मोटी परत इसकी उतर रही है मिट्टी की, देखो इतनी बुरी हालत है। देखो भाई, इसलिए कहते हैं जब भी चैन क्लीन कराओ तो अगला कवर खोल के जरूर कराना, ठीक है। तो यहाँ पे जब बाइक पूरी कंप्लीट हो गई, लेकिन क्या हुआ जब मैंने चेक करा उसका अगला व्हील जाम हो रहा था, और ये देखो बैरिंग की हालत कुछ ऐसी निकली है। ये जो व्हील घुमा रहा था ना तो आवाज़ बहुत गंदी कर रहा था, खड़ खड़, और दूसरा व्हील ना काफ़ी ज़्यादा पिले थी जैसे हमने चेक करा उसको। तो यहाँ पे फाइनली ये जो बैरिंग है ये चेंज हो गया और ये व्हील कंप्लीट हो गया। तो फाइनली तो यहाँ पे आप जैसे तो पूरी बाइक जो कंप्लीट हो चुकी है, बॉडी पार्ट पूरे लग चुके हैं, बाइक पूरी कंप्लीट है, बस धोनी है तो इसमें वॉशिंग होनी बाकी है। और जैसे ही दोस्तों आपने देखा इसमें कितना सारा काम था इस बाइक के अंदर। जैसे कि बात करें क्लच की बहुत बुरी हालत थी, एक्सीलेटर के आपने देखी, क्लच केवल आपने देखी, ठीक है, फ्रंट ब्रेक पर पूरे खत्म पड़े थे, रियर ब्रेक पर पूरे खत्म पड़े थे यहाँ पे। और साथ में जो टोटल बॉडी की हालत बहुत ही ज़्यादा बुरी हो रखी थी इसकी, जैसे आपने देखा था। तो ऑलमोस्ट सारे के सारे काम आपने देख लिए होंगे इस वीडियो के अंदर। दोस्तों मैं ये बताना चाह रहा हूँ दोस्तों, अगर दोस्तों आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, साथ में दोस्तों बेल आइकन घंटी प्रेस करना ताकि हमारी फर्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से पहुँचे। तो फिर मिलते हैं आपको ऐसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर।